बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सुभानअल्लाहि व बिहम्दिही सुभानअल्लाहिल अज़ीम। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे सब भाई दोस्त, खैरियत से तबीयत ठीक है? सर आज एक और आपको माशाल्लाह से सजी टेडियाँ बकरियों की लाट दिखा रहे हैं। इसके अंदर सर जी मिक्स जो है ना लाट है, अबलक भी आ गई है, इसके अंदर ऑस्ट्रेलियन भी आ गई हैं, गुलाबी भी आ गई हैं माशाल्लाह से, देख सकते हैं आप। ठीक है ना, सिंगली मोनी, ठीक है ना, मिक्स जो है ना आ गया। ये ऑस्ट्रेलियन भी जैसे जा रही है ना खड़े कानों के अंदर, ठीक है ना सर। 3 से 4 ब्रीड्स जो है ना इसके अंदर टेडियों के अंदर की जो आ रही हैं माशाल्लाह से, गुलाबी, ठीक है ना सर जी, अबलक और ये ऑस्ट्रेलियन, 3 से 4 ब्रीड जो है ना इसके अंदर जो है ना आ गई है माशाल्लाह से। जो ब्रीडर हमने छोड़े हुए हैं जी इनके अंदर, वो जो है ना ये गुलाबी जो है ना टेडी छोड़े हुए देख सकते हैं आप ना माशाल्लाह से। 2 जो है ना मेल है इसके अंदर है और 18 जो है ना ये फीमेल है, ठीक है ना। टोटल ये 20 जानवर हो जाएंगे माशाल्लाह से, सब के सभी एक्टिव हेल्दी सेहतमंद, ठीक है ना सर। कुछ इसमें क्रॉस्ड हैं, कुछ जो है ना गब्बन है माशाल्लाह से। 20 दानों की लाट है, ठीक है ना, 2 मेल और 18 फीमेल माशाल्लाह से, सब के सभी ज़बरदस्त हैं, ठीक है ना सर जी। कमाल की ये देखें खड़े कानों के अंदर ज़बरदस्त माशाल्लाह से, ठीक है ना, प्रिंट के अंदर। जो भाई साथी लेना चाहते हैं सर, लोकेशन हम पहले बताते हैं। अपनी लोकेशन हमारी डेरा गाजी खान सिटी है। कार्गो की सर्विस पूरे मुल्क में अवेलेबल है। जो साथी जहाँ से ऑर्डर करेगा इंशाल्लाह वहीं कार्गो करेंगे, ठीक है ना सर जी। ऑन स्पॉट आना चाहते हैं सर, जैसे आपको बताया कि डीजी खान सिटी, ठीक है ना सर जी। व्हाट्सअप कॉल नंबर हमारा नोट कर लें 0300 7398401 0333646954। देख सकते हैं सर माशाल्लाह से कमाल की ज़बरदस्त प्रिंट के अंदर है, सबके सभी पूरी फिट लॉट है सर जी। कुछ इसमें जैसे आ गया, ये इनके हवाने जो ना ये उतार रही हैं, देख सकते हैं, आपको ना क्लोजली भी दिखाता हूँ, ठीक है ना सर। कुछ तो बिल्कुल तैयारी पे हैं, कुछ जो है ना सर जैसे जो क्रॉस मांग रही है उनके लिए ये जो 2 टेडे हमने इनके अंदर छोड़े हुए हैं, ठीक है ना सर जी। वो ये देखें, वो लगे हुए हैं मस्ती में ना। ये 2 जो है ना बब्बर शेर टेडे जो है ना गुलाबी के अंदर, ये दोनों जो है टेडे देख रहे हैं ना। जो भी रह रहे हैं उनको साथ साथ ये क्रॉस कर रहे हैं, दोनों ही माशाल्लाह से। देखें खड़े कानों में, पेंसिल कानों के अंदर एक ये वाला है माशाल्लाह से, ठीक है ना जी। देख लें इसको, फुल बब्बर शेर खूबसूरत गुलाबी खड़े कानों के अंदर, ठीक है ना सर। दूसरा ये वाला है माशाल्लाह से, दोनों ही जो ना मस्ती में हैं। 20 दानों का ये सेट है। अगर कोई भाई साथी सारा ये सेट इकट्ठे उठाएगा सर जी, रेट आपको दे देते हैं। अगर सिर्फ फीमेल लेगा, ठीक है ना सर, अगर फीमेल का आप सेट लेंगे तो उनका आपको पुट्ठा पड़ेगा 25,000 के हिसाब से। अगर 2 ये जो टेडे भी इनके अंदर शामिल करेगा तो उसका भी रेट आपको पड़ेगा 27,000 के हिसाब से सर जी। 2 मेल टैडों के साथ जो है ना ये पूरा सेट बनेगा। अगर सिर्फ आप फीमेल करेंगे तो 25,000 के हिसाब से सर जी पुट्ठा पड़ेगा। 18 फीमेल और 2 मेल का ये सेट है, ठीक है ना सर। अगर आपने टैडे भी साथ लाने, ठीक है ना, तो 27,000 के हिसाब से माशाल्लाह से खूबसूरत बड़ा एक्टिव हेल्दी गुलाबी माशाल्लाह से सेट आपका बन सकता है। क्योंकि सर ब्रीडर गुलाबी है, कुछ साथी कहते हैं कि सारी बकरियाँ तो गुलाबी नहीं है, तो उसके अंदर मिक्स आई हुई है। लेकिन आपने ब्रीडर जो डाले हुए हैं, ये देखें ब्रीडर जो डाला हुआ माशाल्लाह से वो गुलाबी हैं, तो बच्चे इंशाल्लाह गुलाबी होंगे। स्किन भी आप देख सकते हैं, ठीक है ना सर जी। लोकेशन आपको बता दिया, रेट आपको मेंशन कर दिया कि अगर ये विदाउट ब्रीडर लेंगे आप तो ये 25,000 के हिसाब से पड़ेगा आपको पुट्ठा। ये देखिए सर, ये वाले जो ना ब्रीडर माशाल्लाह से खूबसूरत एक्टिव हेल्दी बड़े माशाल्लाह से, ठीक है ना जी, गुलाबी स्किन के अंदर। तो बच्चे ही सर जी गुलाबी होने हैं, तो ठीक है ना सर जी। इसके जैसे आपको बताया कि कुछ इसमें क्रॉस्ड हैं, कुछ जो है ना गब्बन है। खूबसूरत माशाल्लाह से देख सकते हैं, सब के सभी ज़बरदस्त सेट, ठीक है ना सर। मौसम आइडियल है सर जी, इस मौसम में क्रॉस हुई होंगी, फिर जो है ना जैसे अच्छे मौसम के अंदर जो है ना बच्चे देंगी माशाल्लाह। साल में 2 मरतबा बच्चे देने वाली हैं, ठीक है ना सर जी। कम कम खर्च बाला निशी वाला हिसाब है माशाल्लाह। जो भी टैडी फार्मिंग करते हैं या जो न्यू गोड फार्मर हैं उनके लिए सर जी ये आइडियल जो है ना देख सकते हैं कि ये गबन जो है ना इसके अंदर आई हुई है। दूसरी ये जो है ना है माशाल्लाह से, ठीक है भाई। अक्सर जो है इसका कुछ जैसे आपको बताया ना मैंने, क्या तैयारी पे हैं, कुछ जो है ना भाईजान जो रहती हैं वो जो है ना क्रॉस हुई हुई हैं, ठीक है ना जी। बाकी जो रह गई उनको जो है 2 जो है ना, एक नहीं 2 मेल छोड़े हुए इसके अंदर ना, ठीक है। जो भाई साथी जो है लेना चाहते हैं, रब्ता व्हाट्सअप कॉन्टैक्ट नंबर आपको जो ना वीडियो में बता दिया हमने, लोकेशन भी बता दी है, रेट मेंशन कर दिया कि जैसे जो पूरा सेट अगर कोई भाई साथी लेगा, ठीक है ना सर जी, 27,000 के हिसाब से जो ना ये सर पुट्ठा आपको पड़ेगा। खूबसूरत माशाल्लाह से, ठीक है ना जी, एक्टिव हेल्दी सेहतमंद, आसान गोट फार्मिंग, इजी गोट फार्मिंग, सस्ती गोट फार्मिंग सर जी, ठीक है ना जी। कोई लाख लाख 2-2 लाख नहीं सर जी। प्रोडक्शन आपने कैसे करने हैं सर जी, जैसे जैसे बच्चे होते रहें, मेल आप जो ना सेल आउट करते रहें, फीमेल आप रखें माशाल्लाह से, सब के सब इस तरह आपका आइडियल जो ना बश सेट बन सकता है, ठीक है भाई। देख सकते हैं, चलाओ यार टोरा चला फिर आकर भी आपको दिखाते हैं सर। ये देखिए खूबसूरत माशाल्लाह से, खूबसूरत सर